तो गाइस अभी हम जा रहे हैं रायबरेली और हम स्वागत करते हैं आपका एक न्यू ब्लॉग में। तो आज हम रायबरेली देखते हैं, लॉकडाउन खुल चुका है और हमें साथ हमारे मेहताब भाई। तो मिलते हैं रायबरेली में, दिखाते हैं आपको आगे का सीन। वाह वाह टेम्पू वाह, इसका तो अलग ही स्वाद है यार। रायबरेली में हम आ चुके हैं और रायबरेली के अंदर भी आ रहे हैं। सांप बना दे, सांप लहरा रहे हो, मानोगे नहीं तुम्हारे। सांप बना के मानोगे। जेसीबी किसकी दवा है? मम्मी है ना। ये क्या स्टैंड है ऊपर? ओपन है, ओपन है, ओपन ही तो है ना। और क्या चीज़ तुम्हें गाड़ी भी ओपन हो गया। खालसा चौक
बस ये वाले ना छोड़ी तो लेकर तो हाँ वो लेना ना 1 किलो। देखो कहाँ से दुकान किधर है? एक अंदर होगी ना, अंदर अंदर है ना दुकान। हाँ अली मियाँ चौक चल चुके हैं रायबरेली से बाहर, निकलने वाले हैं 500 मीटर की दूरी पे। मौसम बड़ा प्यारा हो रहा है, हमारे में साहब भाई राइड करते हुए, और मौसम मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। रायबरेली दिखाते हैं आपको आगे कैसे, क्या प्यारा मौसम है यार।